Hello students, good evening. Welcome back to our class, that is Siddiqui sir, English. Today we discuss about a topic, phonetics, the sound of letter, especially for CTET and TET exams. विद्यार्थियों, साउंड ऑफ लेटर, फोनेटिक्स, जिसे हिंदी में हम ध्वनि विज्ञान या ध्वनि शास्त्र कहते हैं, इस टॉपिक से रिलेटेड हमारी परीक्षा में प्रश्न आ चुके हैं, इससे पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं में भी पूछने की पूरी संभावना है। कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो मैं आपको बता दूं, फोनेटिक्स और साउंड से आपके वॉवेल साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड, इनकी संख्या कितनी है, अलग अलग इनकी संख्या कितनी है, इस प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं। लेटर, हम सबको पता है कि देयर आर 26 लेटर्स, 5 आर वॉवेल्स and 21 are consonants. In the same way, there is vowel sound and consonant sound. जिस प्रकार से वॉवेल स्वर और कॉन्सोनेंट होते हैं, उसी प्रकार उनका ध्वनि भी है, वॉवेल साउंड और कॉन्सोनेंट साउंड। वॉवेल साउंड के 2 पार्ट हैं, मोनोफॉन्ग्स, डिप्थोथॉन्ग्स। मोनोफॉन्ग्स की संख्या है 12 एंड डिप्थोथॉन्ग्स की संख्या है 8। तो कुल इनकी वॉवेल साउंड की संख्या 20 हुई और कॉन्सोनेंट साउंड में वॉइस्ड साउंड की जो संख्या है वो 9 है और वॉइसलेस साउंड की संख्या 15। विद्यार्थियों, पहले हम इनकी संख्या देखें, यही हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इनकी संख्या, और फिर इन मोनोफॉन्ग्स, डिप्थोथॉन्ग्स की कॉन्सेप्ट को स्पष्ट करेंगे। वॉइस साउंड 9 एंड वॉइसलेस 15, देयर टोटल 24। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, टोटल हमारे लेटर साउंड जो होते हैं वो 24 होते हैं। हमारे लेटर 26 हैं, बट उनके साउंड 44 हैं। उनमें से किस प्रकार से उनका डिवीजन है देखा आपने। वॉवेल साउंड 20, उनमें मोनोफॉन्ग्स 12, डिप्थोथॉन्ग्स 8, कॉन्सोनेंट साउंड में आपके 24 हैं जो बटे हुए हैं, वॉइस साउंड में 9, वॉइसलेस साउंड में 15। अब मैं बात करता हूं मोनोफॉन्ग्स और डिप्थोथॉन्ग्स क्या होता है। तो आपको बता दें कि मोनोफॉन्ग वे शब्द होते हैं जिन शब्दों में सिंगल वॉवेल प्रोनाउंसिएट हो, उच्चरित हो, और डिप्थोथॉन्ग्स वे वॉवेल होते हैं, वे शब्द होते हैं जिनमें डबल वॉवेल प्रोनाउंसिएट या उच्चरित हो। एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, मोनोफॉन्ग्स में सिट, जिसमें कि सिंगल वॉवेल प्रोनाउंसिएट हो रहा है। डिप्थोथॉन्ग्स में अगर बात की जाए तो हम COW, काउ के माध्यम से काउ और काउ, डिप्थोथॉन्ग्स। मोनोफॉन्ग्स के बारे में एक चीज और आप जान लें, मोनोफॉन्ग्स को प्योर वॉवेल भी कहते हैं। मोनोफॉन्ग्स का दूसरा नाम प्योर वॉवेल है। ये 2 टाइप्स के और हैं, शॉर्ट एंड लॉन्ग। शॉर्ट वॉवेल, जैसा कि मैंने बताया, जिसमें एक वॉवेल प्रोनाउंसिएट हो, शॉर्ट, सिट। लॉन्ग वॉवेल आपके वे वॉवेल हैं जिसमें डबल, लंबा, लॉन्ग वॉवेल प्रोनाउंसिएट हो, जैसे आम, ARM, आम। डिप्थोथॉन्ग्स की बात की जाए तो डिप्थोथॉन्ग्स में 2 वॉवेल साउंड क्रिएट होते हैं। जैसा कि आपने देखा, मोनोफॉन्ग्स में 1 वॉवेल साउंड क्रिएट होता है, परंतु एक छोटा होता है उसमें और एक लंबा होता है, बड़ा होता है। और डिप्थोथॉन्ग्स में 2 वॉवेल के साउंड क्रिएट होते हैं, जैसे
काऊ, COW काऊ, आऊ, जियो गौ, जिसका शुद्ध उच्चारण है गौ, गौ। अब अगर बात की जाए वॉइस साउंड की, तो वॉइस साउंड के बारे में हम आपको बता दें, वॉइस साउंड वे साउंड होते हैं, वे शब्द होते हैं जिनको बोलते समय हमारे स्पीच ऑर्गन वाइब्रेट करें, कंपन करें, वे आपके वॉइस साउंड हैं। और वॉइसलेस साउंड वे साउंड होते हैं जिनको बोलते समय हमारे स्पीच ऑर्गन वाइब्रेट ना करें, कंपन ना करें, ऐसे शब्द हमारे वॉइसलेस साउंड हैं। तो इनकी अवधारणा को समझते हुए इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु है हमारी परीक्षा की दृष्टि से, वो विद्यार्थियों महत्वपूर्ण बिंदु आपका ये है कि लेटर्स के 2 टाइप्स के साउंड होते हैं, वॉवेल साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड। इनकी संख्या 20 क्रमशः 24 होती है। वॉवेल साउंड 2 टाइप्स का होता है, मोनोफथोंग्स जिसमें एक वॉवेल हो, ये भी 2 टाइप्स का होता है, शॉर्ट और लॉन्ग, एक ही वॉवेल हो परंतु एक शॉर्ट और एक लॉन्ग। मोनोफथोंग्स का दूसरा नाम प्योर वॉवेल भी होता है, और दूसरा इसका पार्ट है वॉवेल साउंड का डिप्थोथोंग्स। जैसा कि इसमें मैंने बताया, डिप्थोथोंग्स आपके वे वॉवेल, वे शब्द हैं जिसमें डबल वॉवेल प्रोनाउंसिएट हो, उच्चारित हो। और कॉन्सोनेंट साउंड, वॉइस साउंड वे साउंड हैं जिसमें बोलते समय वाइब्रेशन हो, कंपन हो। और वॉइसलेस वे शब्द हैं जिसको बोलते समय कंपन ना हो, वाइब्रेशन ना हो। तो इसकी जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो आपके इनकी संख्याएं हैं, इनकी संख्याओं को आप ध्यान रखें। पिछली परीक्षाओं में भी इनकी संख्याएं पूछी गई थी, आगामी परीक्षाओं में पूर्ण संभावना बनती है इनकी संख्याओं पूछने के लिए, इनके नाम के लिए। तो इनके आप नाम ध्यान रखें, इनकी संख्याएं ध्यान रखें, और मैं आशा करता हूं कि इनकी संख्याओं और इनके नाम से आपको आपकी आगामी परीक्षा में पूरी तरह से लाभ मिलेगा। तो इस छोटे सी वीडियो के माध्यम से आपको ये जानकारी दी, और अगले वीडियो में एक नई चीज, आपको जो वीडियो इससे रिलेटेड देखनी है वो हमारे सिद्दीकी सर इंग्लिश क्लास चैनल पर जाएं और विद एक्सप्लेनेशन अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। थैंक यू।